में डालना था ताकि अच्छी तरह भून जाए, कोई उसमें कमी ना रह जाए। बड़े बड़े पीस लिए मैंने। ये देखो जो लाल वाला टमाटर तुम लोगों ने देखा था ना, डाल दिया मैंने। एक ये डाल दिया, एक ये डाला हुआ, ठीक है। कलर पे भी अपने भाई नजर दौड़ा लो, कलर देख सकते हो उसका। ये जो लाल वाला टमाटर आप लोग देखो तो लगभग गल गया, इसका मैं खाली खा लेता हूँ वरना मुंह में आएगा तो आप लोग भी कर देना ऐसा। आदत बन गया भाई, जैसा कि आप लोग दिखा रहे हो। हाँ, आज तक खाने का मजा है। अब इससे अच्छा धरती में भाई कोई बना के दिखा दे तुमको। ये ग्रेवी जो काली काली